सीबीसी रिपोर्ट शरीर का सबसे पहला अलार्म है। सीबीसी यानी कंप्लीट ब्लड काउंट, खून के 3 हिस्सों की जांच। आरबीसी शरीर तक ऑक्सीजन पहुंचाते हैं। डब्ल्यूबीसी इंफेक्शन से बचाने वाले सिपाही। प्लेटलेट्स खून रोकते हैं और थक्का बनाते हैं। अगर आरबीसी कम हो तो एनीमिया का खतरा, डब्ल्यूबीसी ज्यादा या कम हो तो इंफेक्शन या इम्यूनिटी प्रॉब्लम, प्लेटलेट्स कम हो तो ब्लीडिंग या डेंगू का रिस्क बढ़ जाता है। सीबीसी रिपोर्ट समय पर चेतावनी देती है। लगातार थकान, बुखार या ब्लीडिंग, सीबीसी टेस्ट जरूरी है। आज ही डॉक्टर ताइडस पैथ क्लब में सीबीसी टेस्ट बुक करें।